खाने काबा के अतराफ परिंदों के तवाफ के ये रूह परवर मनाजिर, खूबसूरत तरीन मनाजिर है। कोरोना वायरस के खदशे पर मताफ में तवाफ एक हफ्ते से बंद है और हम लोगों के इस पर तासुरात देखते हैं। कुछ अफसोस का इजहार करते हैं, कुछ ये कहते हैं कि शायद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमसे नाराज हो गया है, इस वजह से अपने करीब आने नहीं दे रहा है, तवाफ करने नहीं दे रहा है। लेकिन ये आप देखिए, ये आसमान पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सनाखानी हो रही है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हरम का